अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मुबशर। आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसी होम रेमेडीज़ या क्या आप कह सकते हैं कि ऐसा घरेलू टोटका कि जिसके इस्तेमाल से आपको पुरानी से पुरानी अगर आपको खांसी है तो वो आपकी ठीक हो जाएगी। ऐसी खांसी कि जो रात को आपको नींद में खलल डालती है या आपको सोने नहीं देती और आप लेटते हैं तो रेशा गले के अंदर आ जाता है, फेफड़ों में आ जाता है, आपके फेफड़ों साँस जो है वो बंद महसूस होता है और आपको बाज़-औक़ात खुश्क खांसी होती है और रात भर आप बार-बार उठते हैं, तंग होते हैं उस खांसी की वजह से। तो उसके लिए आज हम आपको एक ऐसा घरेलू टोटका या ऐसी होम रेमेडी आपको बताएँगे कि जिसके इस्तेमाल से आप इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि उसके चंद ही दिनों में आप अपने आप को बहुत ज़्यादा बेहतर महसूस करेंगे। आप बिल्कुल सुकून के साथ आपको नींद आएगी और बिल्कुल आपकी जो इन्फ्लेमेशन है फेफड़ों की, साँस की नाली में किसी किस्म की सोज़िश है वो आपकी ठीक हो जाएगी और जो रेशा आपका इकट्ठा हो जाता था, जिसकी वजह से आपको साँस लेने में दिक्कत होती थी, वो भी आपकी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो ये जो होम रेमेडी है, इसमें जो प्रोडक्ट इस्तेमाल होती है, वो भी आपको उसके फ़ायदे भी बताएँगे कि उसमें कौन-कौन से फ़वाइद हैं और उसके इस्तेमाल से और क्या-क्या बेहतरी हो सकती है। तो आगे चलने से पहले आपसे गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को हिट करें और ताकि जो भी नई वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो आगे चलते हैं। ये जो चीज़ है या प्रोडक्ट है इसका नाम है प्याज़ या अनियन। प्याज़ या अनियन ये सदियों से इस्तेमाल हो रहा है खुराक के अंदर और इसके बेतहाशा फ़वाइद हैं क्योंकि ये इसके अंदर बेतहाशा विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं और ये जो है ये हमारे बहुत सारे जिस्म के अंदर अगर चीज़ों की कमी हो विटामिन्स की, मिनरल्स की, तो ये उसको पूरा करता है। आपने देखा होगा कि अगर आप सफ़र पे कहीं जाते हैं नई जगह पे और वहाँ पे कोई भी चीज़ खाने से अगर आपको ये ख़दशा महसूस हो कि उसके इस्तेमाल से आपको कोई प्रॉब्लम होगी, कोई पेट ख़राब हो जाएगा, तो सब यही कहते हैं कि फर्स्ट टाइम जब नई जगह जाएँ तो खाने के साथ आप प्याज़ का इस्तेमाल लाज़मी करें। प्याज़ के अंदर बेसिकली प्याज़ के अंदर बहुत सारे जो विटामिन्स हैं उसमें विटामिन सी है। ये क्या करता है, ये हमारी इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करता है। इसके अलावा इसमें विटामिन बी6 में मौजूद होता है जो कि हमारे जो बॉडी मेटाबॉलिज़्म है उसको तेज़ करता है। फिर इसमें फोलेट मौजूद होता है जो कि हमारी जो ब्लड है उसको बेहतर करता है। इसके अलावा इसमें पोटाशियम पाया जाता है। पोटाशियम के इस्तेमाल से हमारे दिल की धड़कन, जो हमारे हार्ट की जो फंक्शन है वो जो रेगुलर रहती है। फिर इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट भी है जिसे क्वेरसेटिन कहते हैं। ये क्वेरसेटिन एंटीऑक्सीडेंट जो है, ये जो फ्री रेडिकल्स हमारे अंदर प्रोड्यूस हो जाते हैं, ये उसको समझ लें कि डिस्ट्रॉय करता है, जिसकी वजह से जो इनसाइड हमारे इन्फ्लेमेशन होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है और उसमें जो एलडीएल है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, उस लेवल को कम करता है और जो एचडीएल है, गुड कोलेस्ट्रॉल है, उसके लेवल को बॉडी में इंक्रीज़ करता है। इसके अलावा ये अगर इसका रेगुलर इस्तेमाल किया जाए तो बहुत सारे कैंसर हैं, जैसे ब्रेस्ट कैंसर है या और कुछ कैंसर हैं, तो वो उसको भी ये ठीक करता है, उसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके अलावा जो हमारा नॉर्मल फ्लोरा है, जो हमारी गट हेल्थ है, उसको भी ये बेहतर करता है। अब ये इसके फ़ायदे हैं। अब आगे चलते हैं कि होम रेमेडी में अनियन किस अंदाज़ से हम इस्तेमाल करेंगे कि ये जो आपकी खाँसी है, रात के वक़्त खुशक खाँसी या रेशे वाली खाँसी, जो आपको रात को सोने नहीं देती, उसमें हम अनियंस को कैसे इस्तेमाल करेंगे या प्याज़ का कैसे इस्तेमाल करेंगे। उसमें प्याज़ को इस्तेमाल करने का ये मेथड है कि आपने एक मीडियम प्याज़ ले लेना है और मीडियम प्याज़ लेके उसको या तो गोलाई में उसके स्लाइस बना लें
या सीधे बना लें, लेकिन स्लाइस थोड़े बड़े साइज़ के होने चाहिए। बिल्कुल प्याज़ का कचूमर नहीं निकालना। बड़े साइज़ के प्याज़ में जो उसके स्लाइस बनाने हैं और इसके 2 हिस्सों में इसको तक़सीम करना है। इसके साथ आपने 2 शॉपर ले लेनी है या पॉलीथीन बैग या प्लास्टिक बैग आपने ले लेने हैं। उसके अंदर आधा जो प्याज़ के स्लाइसेस हैं वो एक में डालेंगे थैले में और आधे स्लाइस जो हैं वो दूसरे थैले में डालेंगे। फिर उसके बाद अपना पाम ऑफ द फुट जो पाँव का नीचे वाला हिस्सा है वो उसके ऊपर सीधा ऊपर ऐसे रखेंगे। रखने के बाद वो जो बैग है, जो शॉपर है उसको अपनी जो पिंडली है, टाँग है उसके साथ उसको बाँध लेंगे और उसके बाद उसके ऊपर आप जराब चढ़ा लेंगे और ये काम आपने सोने से पहले करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल सुकून के साथ आपको नींद आएगी और व्हेन यू गेट अप इन द मॉर्निंग तो आप देखेंगे कि सुबह को आप फ़ील करेंगे कि आपका 90% जो मसला हल हो चुका है। तो ये इसको फर्दर 1-2 दिन करें तो इंशाअल्लाह ताला आपका ये जो खाँसी का क्रोनिक जो रात को पुरानी से पुरानी खाँसी जो बार-बार आपको तंग करती है, उससे आपको अफ़ाका होगा। और सुबह जब आप इसको उतार लेंगे जराब को, उसके बाद पाँव अच्छी तरह धो लें ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। इसका फ़ंक्शन ये है कि जब स्लाइस पे ऊपर आप पाँव रखते हैं, तो हमारे पाँव के नीचे स्वेट ग्लैंड होते हैं। वो पोर्स जब ओपन होते हैं, वो फिर प्याज़ के अंदर ये विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट और सल्फ़र इसमें काफ़ी मिकदार में होता है और इसको ये अब्ज़ॉर्ब कर लेता है, ये सक करता है इनसाइड पे। तो उसके बाद ये खून की सर्कुलेशन में शामिल हो जाता है और ये जब फेफड़ों में पहुँचता है तो वहाँ पे अपने सारे फंक्शन करेगा। ब्लड की सर्कुलेशन के ज़रिए वो उसकी इन्फ्लेमेशन जो है, सोज़िश है फेफड़ों की उसको कम करेगा। जो रेशा बना रही हैं, जो सीलिया जिससे ज़्यादा रेशा मार रहे हैं, उसको भी कम करेगा। तो इस अंदाज़ से ये अपना फंक्शन करते हुए आपकी जो पुरानी से पुरानी खाँसी है, उसको ठीक कर देगा। दूसरा ये भी इस अंदाज़ से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप मीडियम जो आपने प्याज़ लिया है उसको बेक कर लें। बेक करने के बाद फिर उसको दबा के उसका जूस निकाल लेंगे। जूस निकाल के उसको 1 चम्मच जूस लेना है, उसमें थोड़ा-सा हनी मिक्स करके वो आप पी सकते हैं। उससे भी आपकी खाँसी में काफ़ी अफ़ाका होगा। ये आज का टोटका है तो आप इस्तेमाल करें और उसके बाद लाज़मी कमेंट्स में बताएँ कि आपको इससे कितना अफ़ाका हुआ है ताकि फिर हमें अंदाज़ा हो सके कि कितने कितने लोगों को इससे अफ़ाका हुआ है। तो आपके कमेंट्स पढ़ के बाकी लोगों का भी भला होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्त अहबाब में इसको लाज़मी शेयर करें। इट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक्स फॉर वाचिंग। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।